हाँ। कल से और आज में चक्कर जो आ रहे थे आपको, बहुत रिलीफ है। चक्कर में हाँ, काफ़ी वहाँ रिलीफ है। कल से वहाँ हाथ में जो आपका दर्द आ रहा वो था उसमें भी काफी रिलीफ है। काफ़ी हाँ। रिलीफ है। आज तो नहीं आ रहा आप पेन? नहीं, आज तो कल से बहुत बेटर है। बहुत बेटर हो। यहाँ इतना ऐसा लग रहा था कुछ कितना अंदर दर्द बढ़ गया है। बिल्कुल। अब तो नहीं है। नहीं।